घर के थके आम को पेड़ है। अरे बड़ा भी तो बावलिया काटा ने बावलिया हूँ झोंपा खाते भी तो कह नहीं रहे हुंदी जी तुझो कि निकलनो आम ने छोट नुकरो बावलिया चढ़े और झाड़ा की जाने पिसुगा अरे कालीदार उमार जी आवूगा तो कित का आंधा उंदर हुड़िया दान जेड़ा गुरु जेड़ाई जुजमान माटा धोरी ठोट गुरु पुआ कड़वा नीर गांव ठाकर घरे कुमार जा तो पांच दुख शरीर और महापुरुष लिखो बोले भाई ये मोतियों रो आंखों नुकरो दोनों हाथ गुड़ा करके पलटते इनके साथ में अरे मोतियों रो आंखों नुकरो हट्टी में दले रे मोतियों रो आंखों नुकरो हट्टी में दले रे ये सरने किस पूरी नुकरो खेल में तले रे ये सरने किस पूरी नुकरो खेल में तले रे गड्डी में दड़े अरे किसने किस्तूरी नुगरो तेल में तले। मैं यह गांव गया है चाकी में बजे तो बाजरी पीछे गया मोती कदी चाकी में लेकिन यार सब मोती हो हमारे वास्ते तो आप भगवान हो। कोई तो कह को नहीं मैं तो कैमरे में सामने कहूँगी हमारे लिए आप भगवान हो क्योंकि थे जमीन मत बैठा मैं भी पार्टी मत बैठा जमींदार मोटो है पाटीदार मोटो है बताओ जमींदार मोटो है जमींदार ठिकाने रखे तो हमारा पार्टियां ठिकाने रहे नहीं तो 1 मिनट में आप हमारे पास से भगवान हो क्यों थे सुन दिया हो हमारे लिए तो भगवान ही हो हमारे खुद के वास्ते दोनों हाथ उठा के ताले हो जाते वाह जी वाह वास्तव में अमर हो जी हो गोपी चंद्र राजा भरतरी बेचो करियो मत इतना तो डबल है भगवान सो अरे बात विश्वास के साथ विश्वास बिना तो खेती पाके को खेती करा अंदर भगवान नीचो आवे या नहीं आवे तो बाद का विषय लेकिन खेती पहला हूड़ करा फिर खेत में खेती करा मैं तो करनो तो नहीं में हार और हमारे काटल थे ही हो सा जोरदार ताली से विवाद करे अरे सोनो रे कई जे सोड़ मो